मोहने येथील व्यापारी प्रवीण गडा यांच्यावर प्राणघातक हल्ला व्हिडिओ चित्रीकरण करणाऱ्या मुलासही केली मारहाण मोहने परिसरातील व्यापारी प्रवीण गडा यांच्यावर जमावाने पाठीमागून येत प्राणघातक हल्ला केला असून खाजगी प्लंबरच्या बेकायदेशीर पाईपलाईन जोडणीबद्दल विचारणा केल्यामुळे गडा यांच्यावर हल्ला करण्यात आला आहे या घटनेचे व्हिडिओ चित्रीकरण करणाऱ्या गडा यांच्या मुलालाही बेदम माराण करण्यात आली आहे ही घटना मोहने येथील जैन मंदिराजवळील रस्त्याजवळ घडली असून कल्याण डोंबोली महानगरपालिकेच्या मुख्य जलवाहिनीवर पालिकेची कोणत्याही प्रकारची परवानगी न घेतात बेकायदेशीरपणे एका खासगी प्लंबरकडून मुख्य वाहिनीला दोन इंची जलवाहिनी जोडण्याचं काम सुरू होतं शासकीय मालमत्ते हानी पोहोचवून आणि नियम धावेवर बसवून बेकायदेशीररित्या पाण्याची पाईपलाईन जोडणी घेतली जात असल्याच्या निदर्शनास आल्यानंतर प्रवीण गणे यांनी याबाबत येथे काम करणाऱ्या खासगी प्लंबरला विचारणा केली तसेच ही जागा आमच्या मालकीची असून परवानगी शिवाय जोडणी कशी काय घेतली अशी विचारणा केली यावेळी हल्ल्याच्या तयारीत असलेल्या आठ ते दहा जणांच्या जमावाने यांच्यावर जोरदार हल्ला चढवत त्यांना जबर मारहाण आहे या हल्ल्यात ते गंभीर जखमी झाले असून छातीला आणि मेंदूला जबर मार लागल्याने त्यांना खासगी रुग्णालयात उपचाराकरता करता दाखल करण्यात आले आहे मेरे उधर मेरे प्लाट पे एक प्लम्बर आया था तो उसमें मैंने पूछा ये प्लम्बर का काम परमिशन दिया है कि निकल कर रहा है तो उधर से एक लड़की ने बोला महादेव काम चालू कर महादेव का के कोई लड़का था उसने काम चालू किया वो प्लम्बर है नहीं टी डी एम सी का नहीं उसके पास लाइसेंस नहीं कुछ है जब मैं जब उससे काम कर रहा था तो उसने मेरा लड़का वीडियो बना रहा था बात कड़ा वो वीडियो का काम वीडियो बनाने चालू किया उसने पीछे साल के मेरे लड़के भी मेरे पे और उसका जान लेने की तैयारी में थे उधर के बाजू में रहने वाले उसके पास कुछ कुछ भी परमिशन नहीं था के डी का नहीं लेटर था नहीं कुछ था जबरदस्ती उसके ये काम कर रहा था, था तो उधर का जो लड़का था जेसी जेसी करके नाम मालूम नहीं पुरा उसका फिरोज है फिरोज चौधरी का के बाद में अपना ये है क्या नाम तबरेज तबरेज चौधरी ये बस सुनकर है ये चेतन भरगोई का माँ था और दूसरा नीलेष और नंगाई करके बोलते हैं जैसे आठ दस जन के मेरे पे और मैं लड़के पे हमला किया कुछ कारण नहीं होने के बाद भी हल्ला करने, करने के कारण क्या वो मालूम नहीं किया मेरा प्लॉट में जो लाइन जा रहा था मैं उसको खाली इतना ही बोला लाइसेंस नहीं है तो कुछ नहीं है तुम तो बाहर से लाइन ले ले जिसको देने का उसको दे मेरे को कोई मतलब है ही नहीं तो ये बस जब से इन लोगों मेरा प्लॉट में से लाइन घुसाने की कोशिश किया घुसाया उनको तो एक कायदे से कार्रवाई होना चाहिए म्यूनसीपाली प्लम्बर जो लेडीज़ बोल रहे थी वीडियो में महादेव महादेव करके कौन महादेव मालूम नहीं उस पर कार्रवाई होना चाहिए उसने अनेक ऐसे काम किए इनलीगल कनेक्शन लगाए अप्रतिशतों में ऐसा मेरे को मालूम है और दूसरा मेरे बेटे पे और मेरे पे जो नल्ला किया उस पर भी कार्रवाई होना चाहिए दोबारा ऐसा काम किसी करे नहीं है लोग बस मेरा कहना इतना ही है दूसरा मेरे छाती में बहुत जबरदस्त भटका बैठा है पिट पे मारा है सिर पे मारा है धक्का मार लगे ना बहुत जोर से मैं लड़के का गला दबाया था वो बेचारा कुछ देना नहीं देना खाली वीडियो निकाल रहा था उसको, उसको उसका गला मुँह पे मारा है सिर पे मारा है उसको उन लोग छः सात जन दूसरे अलग से वो मारा है मेरे को सात अलग जन मार है ऐसा पंद्रह बीस जन लगे मारा मारी किया है अलग किया जो भी लीगल कार्रवाई है पुलिस का वो होना चाहिए उन पर दोबारा किस पे ऐसा अल्लाह करे नहीं ये लोग के लोग मदद भी करेंगे इनका कोई भरोसा नहीं विशेष म्हणजे या हल्ल्याचा व्हिडिओ रेकॉर्ड करणाऱ्या प्रवीण गडा यांचा मुलगा पार्थ गडा याला देखील जमावाकडून लक्ष्य करून मारहाण करण्यात आली आहे मोबाईल हिसकावून मोबाईल फोडून पुरावा नष्ट करण्याचा प्रयत्न करण्यात आला या संपूर्ण प्रकारामुळे व्यापाऱ्यांमध्ये भीतीचं वातावरण निर्माण झालं असून खडकपाडा पोलिसांनी संबंधित आरोपींना तत्काळ अटक करण्याची मागणी गडा कुटुंबियांनी केली आहे दरम्यान या प्रकरणी खडकपाडा पोलिसात तक्रार दाखल करण्यात दा आली आहे